أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا جو لیکچر ہے ہمارے پاس وہ ٹرانزیشن ایلیمنٹس، اور یہ ٹرانزیشن ایلیمنٹس جو ہیں یہ ہمارے پاس انآرگینک میں آتا ہے. ٹرانزیشن ایلیمنٹس کی جو بات ہے وہ ہم او لیولس میں بھی کرتے ہیں اور او لیول میں زیادہ کرتے ہیں. یہ ای ایس میں اتنی بات نہیں آتی، اس کے بعد اے ٹو نہیں آتی ہے. ٹھیک ہے، او لیول میں ہم کیا کیا باتیں کرتے ہیں؟ او لیول میں ہم ایسی باتیں کرتے ہیں کہ ٹرانزیشن ایلیمنٹس جو ہیں وہ کہاں پائے جاتے ہیں، کہاں پیریوڈک ٹیبل میں کہاں پائے جاتے ہیں، کہاں کہاں ان کے آپ کے پاس پراپرٹیز کیا ہیں ان کی، اور بیسک بڑی چیزیں آتی ہیں. اب اس دفعہ جب ہم اے ٹو میں آتے ہیں تو ہم تھوڑی سی ڈیٹیل میں ان کی پراپرٹیز وغیرہ ڈسکس کرتے ہیں. تو سب سے پہلے مجھ سے کہو کہ یہ آپ کے پاس سلیبس نہیں ایڈ ہوا ہوا، اس میں میں آپ اس کو آپ کو اس کا سلیبس دکھا دوں گا تو مجھے بھی اطمینان ہو جائے اور آپ کو بھی اطمینان ہو جائے. جسٹ گیو می اے سیکنڈ، ابھی آپ کو سلیبس جو ہے شیئر ہو جائے گا. دس از سلیبس جنرل کیمسٹری آف ٹرانزیشن ایلیمنٹس. پہلے جنرل فزیکل اینڈ کیمیکل پراپرٹیز آف فرسٹ آف ٹرانزیشن ایلیمنٹس، ٹھیک ہے. پھر فرسٹ سیٹ آف ٹرانزیشن ٹائٹینیم ٹو کاپر، کلر آف کمپلیکسز، سٹیریو آئیزومرزم ان ٹرانزیشن ایلیمنٹ کمپلیکسز، اسٹیبلٹی کانسٹنٹس کے اسکوائر. ٹھیک ہے، تو اس قسم کی جو ہیں وہ چیزیں اب آپ کے پاس سٹیریو آئیزومرزم میں آتی ہیں، سوری ٹرانزیشن ایلیمنٹس میں. ٹرانزیشن ایلیمنٹس کے بارے میں ہم جب بات کرتے ہیں تو ہم ایک بات او لیولس میں بھی کرتے تھے اور اب آپ دوبارہ بھی کریں گے کہ ٹرانزیشن ایلیمنٹ جو ہے وہ ڈی بلاک ایلیمنٹس میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ او لیولس میں بات کرتے تھے، اے لیولس میں آ کے ہم یہ بات نہیں کرتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ٹرانزیشن ایلیمنٹس ہے آپ کے پاس، آل ٹرانزیشن ایلیمنٹس آر ڈی بلاک ایلیمنٹس، بٹ آل ڈی بلاک ایلیمنٹس آر ناٹ ٹرانزیشن ایلیمنٹس. ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس پیریوڈک ٹیبل گیون ہے اور یہ آپ کے پاس جو ہے وہ ڈی بلاک ٹیبل ہے اور ساٹھ. تو اب اس میں جو ہر ایلیمنٹ ہے وہ ٹرانزیشن میٹل نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس میں سے کچھ ٹرانزیشن میٹل ہیں، کچھ ٹرانزیشن میٹلس نہیں ہیں. ٹھیک ہے، سو یہ ایک بات آپ ابھی جو ہے وہ پرانی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایک اور بات ہے، یہ یاد رکھیے گا کہ ڈی بلاک ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں یہ لکھ لیں گے آپ کے دیکھیں گے ڈی بلاک ایلیمنٹس فارم میں ون اور مور سٹیبل آئیں گے پارٹی فیلڈ ڈی سبجیکٹ آر کالڈ ٹرانزیشن میٹلز. ٹھیک ہے، یہ ٹرانزیشن میٹلز کی ایک ڈیفینیشن ہے کالڈ ٹرانزیشن میٹلز. ٹھیک ہے، دا فرسٹ رو فرام سکینیم ٹو زنک، یہ زنک ہے. Filling the 3D orbitals properties arise from an incomplete D subshell at another ion. Ab jo D subshell hota hai usme aapko 0 aati hai ya 10 aati hai. Theek hai, D subshell mein aapke paas taqriban 10 electron jo hai wo aate hain. Theek hai, to lekin filhal aap ye kehte hain ki at least one ion hona chahiye. Theek hai, آپ کے پاس ڈی زیرو ہونی چاہیے یا ڈی ٹین ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ان دونوں میں سے کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، نہ ڈی زیرو ہونا چاہیے نہ ڈی ٹین ہونا چاہیے. ڈی ون سے نائن کے درمیان ہوگا تب ٹرانزیشن ایلیمنٹ بنے گا. ٹھیک ہے، اب یہ کچھ ٹرانزیشن ایلیمنٹس کی میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سکینڈیم، ٹائٹینیم، وینیڈیم، کرومیم، میگنیز، آئرن، کوبالٹ، نکل، کاپر، زنک، یہ کچھ ٹرانزیشن ایلیمنٹس. اب یہ ٹرانزیشن میٹلس کیسے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو 3D ہے یہ 3D1. ٹھیک ہے، تو یہ ٹرانزیشن ایلیمنٹ ہے بالکل ہے. یہ 3D2 ہے تو یہ بھی ہے. یہ 3D3 آ جاتا ہے. یہ 3D5 ہے. یہ 3D5 اگین. یہ 3D6 یہ بھی ہے. 3D7 یہ بھی ہے. 3D8
ये भी है, ये 3D10 तो कॉपर ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है और ना ही जिंक ट्रांजिशन एलिमेंट है, क्योंकि 3D जो है वो 10 है, ठीक है। सो इसमें हम कहते हैं कि आपके पास ट्रांजिशन एलिमेंट कॉपर और जिंक जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं है, ठीक है। इसके अलावा एक और एग्जांपल की बात करें तो आप देखो कि आप अगर जिंक की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो क्या है, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d0, ठीक है। और जिंक 2+ की लिखें तो 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d क्या आ जाएगा, 3d10, ठीक है। ये 3d10 है, सॉरी ये 10, ठीक। क्या डिफरेंस आया, 4s2 जो है वो चला गया, ठीक है। इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी देखें कॉपर की, Cu कॉपर की लिखें 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d10, ठीक है। कॉपर 1+ भी बनाता है और कॉपर 2+ बनाता है। 1+ में 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10, ठीक है। और 1s2+ में 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d9, ठीक है। तो ना ये ट्रांजिशन एलिमेंट है, ना ये ट्रांजिशन है, लेकिन ये ट्रांजिशन एलिमेंट जो है ये बिल्कुल है, ठीक है। तो हम ये कहते हैं कि ना कॉपर 1+ ट्रांजिशन एलिमेंट है, सिर्फ और सिर्फ कॉपर 2+ जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट है, ठीक है। इसी तरह एक और एग्जांपल देते हैं आपको, आपको स्कैंडियम की एग्जाम्पल देते हैं। स्कैंडियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d1, 4s2, ठीक है। स्कैंडियम 2+ बनाता है, 1s2, 2s, सॉरी 3+ बनाता है, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10, ठीक है। सो स्कैंडियम जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, स्कैंडियम 3+ ट्रांजिशन एलिमेंट है, स्कैंडियम है कि 3d1 है, ठीक है जी। ओके, आई एम श्योर यू अंडरस्टैंड, ठीक है, इसको नोट डाउन कर दें। अब आगे आते हैं और जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट देखते हैं, ठीक है। तो प्लीज इनको साथ साथ नोट भी कीजिए। पहली प्रॉपर्टी आप देख सकते हैं कि दे हैव हायर मेल्टिंग पॉइंट्स, ठीक है। इसके अलावा जो है वो दे हैव हाई डेंसिटीज, दे आर हार्ड एंड रिजिड एंड सो यूजफुल एज कंस्ट्रक्शन मटीरियल्स, दे आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी। ये तो सारे पुराने ओ लेवल्स के पॉइंट्स हैं, ठीक है। देखिए आपने अच्छा, ये चार जो है ये इसकी जनरल प्रॉपर्टीज है। अब कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज देखें, जो ये वो प्रॉपर्टीज होंगी जो स्पेसिफिक है ट्रांजिशन मेटल्स के लिए, तो वो ये है कि दे एग्जिस्ट इन मोर देन वन ऑक्सीडेशन स्टेज इन अ कंपाउंड ड्यू टू क्लोज प्रॉक्सिमिटी एंड एनर्जी ऑफ 4s एंड 3d ऑर्बिटल्स, दे फॉर्म कलर्ड कंपाउंड्स, ठीक है। वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेज होती है, जैसे Fe2+ भी होता है और Fe3+ भी होता है, जो दोनों जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं, दे फॉर्म कलर्ड कंपाउंड्स। इसका मतलब ये नहीं है कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं ये कलर्ड होती हैं, ये जो कंपाउंड्स बनाते हैं ये कलर्ड होते हैं, ये एक जनरल मिस्टेक है जो बहुत से लोग करते हैं। तो जब भी ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो है वो रिएक्ट कर रहे हैं और कुछ बन रहा है, तो जो भी कंपाउंड बन रहा होगा वो कलर्ड होगा, तो प्लीज नोट कर लीजिए। फिर आगे जी
जी, सो आई एम श्योर आपने लिख लिया होगा क्या आपने लिखा और क्या समझ आया। जी, सो आपने ये देखा कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स अंदर कंपाउंड जो है दे आर गुड कैटलिस्ट्स, ठीक है, और ये कैटलिस्ट में इस्तेमाल भी होती हैं। इसके एग्जांपल्स जो हैं वो काफी ज्यादा हैं। आयरन जो होता है वो आयरन देख लें, वेनेडियम देख लें, ये हेबर और कॉन्टैक्ट प्रोसेसिंग में इस्तेमाल होती हैं। तो बेतहाशा एग्जाम्पल्स हैं, उसकी तरफ हम जा नहीं रहे ना, तो वो बात नहीं करते, ठीक है। ट्रांजिशन मेटल्स एक्ट एज कैटलिस्ट टू हेटरोजीनियस कैटलिस्ट्स, ट्रांजिशन आयंस एक्ट एज कैटलिस्ट टू होमोजीनियस कैटलिस्ट, ठीक है। ये देखिए आपने, दे फॉर्म कॉम्प्लेक्सेस विद लिगेंड्स, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स आयंस बनाते हैं लिगेंड्स के साथ मिलकर। लिगेंड्स एएस में भी आप करके आए हैं, ड्यू टू द अवेलेबिलिटी ऑफ वेकेंट डी ऑर्बिटल्स ट्रांजिशन एलिमेंट्स इन द आयंस सी ए कैल्शियम फॉर्म्स डेटम बॉन्ड विद लिगेंड्स, ठीक है। दो प्रॉपर्टीज देखिए कि ट्रांजिशन मेटल्स आर मोर डेंसली टू रिलेटिवली स्मॉल मेटालिक रेडाई एंड लूजली पैक्ड स्ट्रक्चर्स ऑफ मेटालिक रेडियस, ठीक है। एटॉमिक रिलेटिव एटॉमिक मास जो है वो इनका ज्यादा होते हैं। They have higher melting points due to stronger metallic bonding. They have smaller metallic radii and electrons from 4s and 3 orbitals can contribute to the delocalized sea of electrons. Density का आपको जैसे density की बात है तो density का आपको formula पता है, mass over volume, ठीक है। तो mass उसका atomic relative atomic mass define करते हैं, volume कोई ना कोई आप इधर देख के फाइंड कर लेंगे, अगर वन होगा तो उससे आप डेंसिटी फाइंड भी कर सकते हैं। देखा नहीं है अभी, अच्छा जी, अब इस बात जब हम फ्यूज करते हैं वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स की है। आपने देखा जब कि आपने देखा कि आपने जब इसका किया वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की आपने बात की, तो आपने कहा कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं दे फॉर्म वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स, ठीक है। Fe2 पॉजिटिव की एग्जांपल दे दी, Fe3 पॉजिटिव की एग्जांपल, ठीक है। अब बात ये है कि वे ऑक्सीडेशन स्टेट्स में हम बात करें, सो हम ये कहते हैं कि जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं दे अराइज इन, लिखना नहीं, दे अराइज इन आयोनिक कंपाउंड, ठीक है। ये आयोनिक कंपाउंड में ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती हैं वो आती हैं और फ्रॉम द इनकी एनर्जी रिक्वायर्ड जो होती है वो सिमिलर होती है फॉर द रिमूवल ऑफ 4s एंड 3d इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। इस ठीक है, और कुछ एलिमेंट्स जो है वो स्कैंडियम से, स्कैंडियम टाइटेनियम वैनेडियम क्रोमियम मैंगनीज आयरन कोबाल्ट कॉपर जिंक जो हमारे सिलेबस में उनके हम अगर ऑक्सीडेशन स्टेट्स देखें तो ढेर सारी है। मैगनीज की जो है वो +2 भी है, +3 भी है, +4 भी है, +5 भी है, +6 भी है, +7 भी है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो कौन सी है, +7, ठीक है। क्रोमियम की क्या है, +3 भी है, +6 भी है, ठीक। स्कैंडियम की +3 है सबसे इंपॉर्टेंट, तो ये नोट करें।
बताना ओके एंड तो आपने लिख लिया। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि मुझे बताएं कि जो आयरन है, क्वेश्चन लिखे सजेस्ट व्हाई आयरन फॉर्म्स कंपाउंड कंटेनिंग Fe2 पॉजिटिव एज वेल एज Fe3 पॉजिटिव आयंस, वेयर एज कैल्शियम ओनली फॉर्म्स कंपाउंड्स कंटेनिंग Ca2 पॉजिटिव आयंस। ठीक है, सो इसका आंसर ये होगा कि बेटा द थर्ड आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ आयरन जो है इट इज नॉट मच हायर देन सेकंड आयनाइजेशन। तो इसीलिए जो आपके पास आयरन है इन फॉर्म बोथ Fe2 पॉजिटिव एंड Fe3 पॉजिटिव आयंस। ठीक है, एक और वजह ये है कि उसकी जो 3d और 4s के इलेक्ट्रॉन्स हैं उनमें आपस में क्लोजनेस बहुत ज्यादा है। ठीक है, अलबत्ता जो थर्ड आयनाइजेशन ऑफ कैल्शियम इज वेरी हाई देन सेकेंड आयनाइजेशन। ठीक है, देयरफॉर कैल्शियम जो है इट कैन नॉट फॉर्म Ca3 पॉजिटिव आयन इट्स कंफर्म्ड। ठीक है, अच्छा यहाँ तक हमने थोड़ी सी बातें कर ली, अच्छी अच्छी और बड़ी सादी सादी सी, लेकिन अब जो है वो हम आगे आते हैं। ये कुछ कलर देखिए, मैंगनीज है 2 पॉजिटिव, ऑक्सीडेशन स्टेट +2 है, इसका कलर जो है वो पेल पिंक है। MnO2 मैंगनीज ऑक्साइड +4 ऑक्सीडेशन स्टेट, कलर इज डार्क ब्राउन। MnO42 नेगेटिव +7 ऑक्सीडेशन स्टेट, कलर जो है वो पर्पल। ठीक है, ये कलर्स हैं, लिगेंड्स आ रहे हैं, बाकी कलर्स आ रहे हैं, कुछ कॉम्प्लेक्स आयन है उनके कलर्स, ये आपको याद होना चाहिए। मैंने AS की इनऑर्गेनिक जब पढ़ाई थी तब मैंने कहा था कि आपको इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक दोनों के रिएक्शंस ऐसे याद होने चाहिए, इस तरह याद हो कि जैसे आपको कोई अभी आपको उठाए और आपसे आपका नाम पूछे तो आपको आता होता है ऑफकोर्स, तो इसी तरह अगर आपसे कोई एकदम बैठे बैठे पूछे तो आपको पता होगा क्या इसके रिएक्शन है। प्लीज ये नोट लेकर आगे चलती है। कॉम्प्लेक्स आयंस क्या होती है, उनकी अब डेफिनेशन देखें। कॉम्प्लेक्स इज अ मॉलिक्यूल और आयन फॉर्म बाय सेंट्रल मेटल एटम या आयन सराउंड बाय वन और मोर लिगेंड्स। लिगेंड्स आर अटैच्ड बाय डेटिव बॉन्ड्स। डेफिनेशन
इसके बाद ये कह रहे हैं कि लिगेंड की भी थोड़ी सी वो दी हुई है कि लिगेंड इज अ स्पीशीज दैट कंटेन्स अ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दैट फॉर्म द डेटा बॉन्ड टू सेंट्रल मेटल आयन टू फॉर्म कॉम्प्लेक्स आयन। ठीक है, लिगेंड सी एग्जांपल अभी मैं आ गया आपको, तो ये लिख लें आप। हां देखिए, मेटल्स हैव स्ट्रांग टेंडेंसी टू फॉर्म कॉम्प्लेक्स इन कॉन्स्टिट्यूशन। ओके, आप इसको लिखिए प्लीज। जस्ती दस्ती हाथ चलाएं। जी, अब हम एग्जाम्पल ऑफ लिगेंड्स जरा देखें, तो मैं इसका लिखना, ये मत पूछिएगा, छोटे मुझे जगह इतनी चाहिए। तुम एग्जांपल्स ऑफ लिगेंड्स में देखें तो आपके पास जब एन आयंस हैं, ठीक है, इसमें एन आयंस में लिगेंड्स जो आते हैं सी एन नेगेटिव, बी आर नेगेटिव, एफ नेगेटिव, आई नेगेटिव, ओ एस नेगेटिव और सी एन नेगेटिव। ठीक है, न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स में क्या होता है, ये तो एन है। अब न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स में देखें तो वाटर है और अमोनिया है। ठीक है, अब ये जो है ना, ये सारे ना, ये सारे, ये जो है ये मोनोडेंटेट, मोनोडेंटेट आ गया है। और आपके पास जो ओ नेगेटिव सी ओ ये जो है, ये दो जो पिंक में बनाए गए हैं, ये बाइडेंटेट है। अब ये आता है बाइडेंटेट में, ठीक है, और ये जो पहला हमने बनाया है, ये एन आयन, और ये जो है ये न्यूट्रल। ठीक है, इसमें कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए। ठीक है, कॉपी कर लिया इसको।
कॉपी कर इसको कर दूँ ये वो भी जो चीज है वो ओके आई मूविंग ऑन प्ले प्ले कर दूँ प्ले होने का बस किया चला गया ठीक है। अब ये लिख दीजिए जी लिगेंड्स की बात की हम अब आके बात ये कर रहे हैं कि जब आप कोई लिगेंड बनाएंगे तो ट्रांजिशन मेटल और लिगेंड ठीक है इस डब एक डब्बे में आपने ट्रांजिशन मेटल आ जाएगा दूसरे में लिगेंड आ जाएगा ऊपर जो है ब्रैकेट डाल के इसका चार्ज आ जाएगा ठीक है। चार्ज इज सम ऑफ इंडिविजुअल स्पीशीज जैसे AgNH3 फॉर्म AgNH3 पॉजिटिव ठीक है। ये ए जी एन एच थ्री पॉजिटिव है टॉलरेंस रिएजेंट है ठीक है ए एस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ओके। अब जो यहाँ पे NH3 है ये जो NH3 है दिस इज अ लिगेंड ठीक है और ये कौन सा लिगेंड था न्यूट्रल लिगेंड ओके। कोऑर्डिनेशन नंबर की बात हम करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर की बात हम ये करते हैं कि द नंबर ऑफ डेटेड बॉन्ड्स फ्रॉम लिगेंड्स टू सेंट्रल मेटल आयंस इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशन नंबर। टिपिकल कोऑर्डिनेशन नंबर इज 2, 4 और 6। 4 और 6 आर मोर कॉमन फॉर ट्रांजिशन एलिमेंट्स ठीक है। कुछ एग्जांपल मैं आपको दो तीन करा देता हूँ इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर्स की आप देखेंगे आपके पास एक EU H2O6 2 पॉजिटिव ठीक है। ये जो है ये जो वाटर है इट मेक्स 6 बॉन्ड्स विद कॉपर ठीक है एंड साथ ही साथ इट इज मोनोडेंटेट वाटर है ठीक है तो वाटर मोनोडेंटेट कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है विद 6 बॉन्ड्स ठीक है CN कोऑर्डिनेशन नंबर ठीक है। अंडरस्टूड हो गया 6 बॉन्ड बना रहा है कॉपर के साथ इसकी मैं H2O OH2 2 H2O OH2 2 6 बॉन्ड बन गए ब्रैकेट आके आ गया 2 पॉजिटिव ठीक है तो 6 बॉन्ड बन गए कॉपर के साथ बिल्कुल बन गए। अब एक और एग्जाम्पल देखें जी इसको नोट करें AgNH3 इसकी एग्जाम्पल देखें अब आप ये ट्राई कर रहे हैं अब जिन्होंने निकाली हुई बताएं कि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है। कोऑर्डिनेशन गुड ठीक है AgNH3 ब्रैकेट में 2 पॉइंट इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो 2 ठीक है क्योंकि Ag के साथ NH3 दो NH3 जो है वो बॉन्ड कर रही है ठीक है। एक और एग्जांपल देखें CuCl4 2 नेगेटिव ठीक है इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है 4 क्योंकि कॉपर के साथ जो है वो 4 Cl बॉन्ड ठीक है। जी तो लास्ट क्लास लास्ट अभी हमने ये देखा कि हमने ये वाली जो ये वाली बात है कोऑर्डिनेशन नंबर्स वाली वो बात कर ली। कोऑर्डिनेशन नंबर की डेफिनेशन क्या है कोऑर्डिनेशन नंबर की प्लीज ये आप डेफिनेशन जो है वो नोट कर लें। द कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ अ कॉम्प्लेक्स इज द नंबर ऑफ डेटेड बॉन्ड फॉर्म बाय लिगेंड विद सेंट्रल मेटल स्वे ओके। अच्छा मूविंग ऑन अब कोऑर्डिनेशन नंबर ये बात जो है वो उसको साइड पर करते हैं और शेप्स ऑफ कॉम्प्लेक्स आयन देखते हैं ठीक है।
शेप्स ऑफ कॉम्प्लेक्स साइंस में जी आप जो हो वो ये लिखें प्लीज कि कैसे कोऑर्डिनेशन नंबर 6 4 4 2 है, 6 जो कोऑर्डिनेशन नंबर है उसमें जो शेप है वो ऑक्टाहीड्रल है, एग्जांपल एक दे दी है ठीक है, 4 शेप है तो उसमें टेट्राहीड्रल है ठीक है, और उसके बाद अगर एक और कोऑर्डिनेशन नंबर दोबारा 4 है तो उसमें जो है वो स्क्वायर प्लेनर है, और अगर कोऑर्डिनेशन नंबर 2 है तो वो जो है वो लीनियर है ठीक है, और उसकी भी एक एग्जाम्पल जो है वो मैंने दे दी ठीक है, इसको नोट कर लें आप फिर हम आगे चलते हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर 6 भी जो है उसकी भी CuH2O6 एग्जाम्पल दे दी ठीक है, अब अगली चीज जो आती है वो एग्जाम्पल्स ऑफ कॉम्प्लेक्स आयंस है, और उसमें हम बात करते हैं इन तीन कॉम्प्लेक्स आयंस की ठीक है। CuH2O6 कलर ब्लू सोल्यूशन है, CuNH3 4H2O2+ डीप ब्लू सोल्यूशन है ठीक है, CuCl4 2- येलो ग्रीन सोल्यूशन है, ये जो 6 6 4 लिखा हुआ है ये इसके कोऑर्डिनेशन नंबर ठीक है, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर भी 6 है, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर जो है वो 4 है ठीक है, उनका कोऑर्डिनेशन ठीक है, कलर्स भी जो है ये गिवन है, ये कलर्स आपको याद होने चाहिए ठीक है। इसी तरह आगे देखें तो CuOH2 सॉलिड है तो ब्लू प्रेसिपिटेट, CuSO4 सॉलिड वाइट है, CuSO4 एक्वस ब्लू है ठीक है, सो इससे आपने कलर जो है वो देख, अच्छा जी आपने ओ लेवल्स में आइडेंटिफिकेशन ऑफ आयंस एंड गैसेस पढ़ा था, आइडेंटिफिकेशन ऑफ आयंस एंड गैसेस में आपने टेस्ट पढ़े थे कैट आयंस के, एन आयंस के और गैसेस के ठीक है, तो कैट आयंस के जो टेस्ट थे जरा उनको आप देखें, सो आप यहाँ पे देखें तो ढेर लिखे हुए थे ढेर सारे हैं, लेकिन आपने जो है वो सिर्फ और सिर्फ लिखना है, मैं अभी आपको बताता हूँ कि आपने किस कैट आयन को देखना है सर। अच्छा आपने जो हो वो आपने कॉपर को देखना है सर ठीक है, बाकी एल्यूमिनियम अमोनियम कैल्शियम क्रोमियम आयरन जिंक को भूल जाओ, सिर्फ और सिर्फ कॉपर को देखो ठीक है, या आप ओ लेवल्स में Cu2+ एक्वस लिखते थे लेकिन अब आप A2 में आके CuH2O6 लिखेंगे ठीक है, ठीक है अच्छा Cu2+ है बेटा आपके पास पॉजिटिव, इसमें इफेक्ट ऑफ एक्वस NaOH जो था वो क्या था, लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट इनसॉल्युबल इन एक्सेस ठीक है, और इफेक्ट एक्वस अमोनिया क्या है, लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट सॉरी बस मेरी राइटिंग बेटा ऐसी ही है, सॉल्युबल इन एक्सेस गिविंग अ डार्क ब्लू सॉल्यूशन ठीक है, अब इक्वेशन लिखें जी इसकी जरा, सो इसकी इक्वेशन है CuSO4 एक्वस प्लस NaOH एक्वस बना आपके पास CuOH2 सॉलिड प्लस Na2SO4 एक्वस ठीक है, अब इसमें आप ये देखें इक्वेशन आपने लिख ली, इफेक्ट ऑफ एक्वस सोडियम हाइड्रोक्साइड में लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट बना, ये जो लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट बना है ये
ये है कॉपर हाइड्रोक्साइड, और यहाँ पर भी ये लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट जो है ये कॉपर हाइड्रोक्साइड है, ठीक है। और अगर एक्सेस हो जाएगा तो जब ये डार्क ब्लू सॉल्यूशन देगा, तो जो डार्क ब्लू सॉल्यूशन होगा ये होगा CuNH3 4H2O2, ठीक है। एक्सेस जब आ जाएगा आपके पास तो आपके पास ये बनेगा, ठीक है। इसमें ऐसी कोई हमने रॉकेट साइंस वाली बात नहीं की, हमने सिर्फ ये कहा कि एक्वस NaOH आपने बनाया तो लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट इनसॉल्युबल इन एक्सेस बन जाता है, ठीक है। ये आपने ओ लेवल्स में कर दिया है, ठीक है। इफेक्ट ऑफ एक्वस अमोनिया जब किया तो लाइट ब्लू प्रेसिपिटेट सॉल्युबल इन एक्सेस गिविंग अ डार्क ब्लू सॉल्यूशन, ठीक है। तो कॉपर आपने इक्वेशन लिख दी, कॉपर हाइड्रोक्साइड जब बनाए तो ये लाइट ब्लू सॉल्यूशन प्रेसिपिटेट आ जाएगा, लेकिन अगर डार्क अगर सॉल्युबल एक्सेस में आ गया और डार्क ब्लू सॉल्यूशन बनेगी तो जो डार्क ब्लू सॉल्यूशन बनेगी वो CuNH3 4H2O2 2+ होगी, ठीक है। अच्छा जी, अब इसके कलर्स लिखिए, कोबाल्ट है तो CuH2O6 2+ पिंक होता है, ये फिर पेल ब्राउन है, CuCl4 2- ब्लू है, और COOH2 जो है वो एक ब्लू प्रेसिपिटेट है बनता है, ठीक है। इसके प्लीज कलर्स देखिए फिर आगे देखते हैं। जी इसको लिखिए प्लीज, कलर्स जो है ये आपने बाय हार्ट मेमोराइज कर, ठीक है, एंड इट इज कंपल्सरी, ठीक। मैं किसी भी दिन किसी भी बच्चे को खड़ा करके पूछ सकता हूँ कि भाई इसका कलर क्या है, तो आपको आगे चाहिए, ठीक। तो अगर आप बचना चाहते हैं कि मैं ना पूछूं, खामोश बैठिए आप साथ। इसी अच्छा जी लिख लिया, अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पर आ जाओ। मैं लिखता हूं कि वाटर इज एडेड टू एनहाइड्रस कॉपर टू सल्फेट, ठीक है। अब इसकी जो है वो हमने इक्वेशन लिखनी है। सो पहले आप ट्राई करेंगे या मैं लिखूं? चलिए आप ट्राई करें। वाटर इज एडेड टू एनहाइड्रस कॉपर टू सल्फेट, जी आप सबने एक इक्वेशन लिख ली होगी, CuSO4 सॉलिड प्लस एक्वस जो पानी आपने ऐड किया, और CO2 पॉजिटिव एक्वस प्लस SO4 2 नेगेटिव एक्वस आपने बना दिया, ठीक है। अच्छा किया आपने कि आपने ये बना दिया। ये जो है ये कॉन्सेप्ट ओ लेवल्स का है, ओ लेवल्स और AS का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब A2 का कॉन्सेप्ट क्या है? A2 का कॉन्सेप्ट ये है कि आपके पास CuSO4 सॉलिड प्लस एक्वस है, C
CO2 पॉजिटिव की जगह आपके पास CuH2O6 2 पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है। इसको देख लें एक दफा, फिर मैं आप देखता हूँ कि आपको आया है या नहीं आया। ठीक है, किसको समझ आ गई ये बात? हमने बेसिकली क्या किया है कि CuSO4 एक्वस CO2 पॉजिटिव जो है, ये ओलर्स का कॉन्सेप्ट था। आप इसको ओलर्स में देखते थे और अब AS में भी आप इसको इसी तरह देखते थे, लेकिन अब हमने ये कहा कि A2 में आपके आके CO2 पॉजिटिव आयन जो है उसको आप CuH2O6 2 पॉजिटिव लिखेंगे, ठीक है। और ये अब A2 की इक्वेशन है, ओके बस सिंपल ये बात है। आपने CO2 पॉजिटिव को रिप्लेस कर दिया है CuH2O6 से, ठीक है। और ये CuH2O6 2 पॉजिटिव जो है इसकी जो एक्वा स्टेट में, ठीक है। किसी को इसमें होना भी नहीं चाहिए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आगे हम इसकी फर्दर प्रैक्टिस करते हैं तो आपको इसमें इंशाल्लाह महारत हासिल हो जाएगी। जी अब आप ये वाला देखें, व्हेन फ्यू ड्रॉप्स ऑफ NaOH आर एडेड टू CuSO4 एक्वस सॉल्यूशन ब्लू CuSO4 एक्वस सॉल्यूशन ब्लू प्रेसिपिटेट्स आर फॉर्म व्हेन एक्सेस ऑफ NaOH आर एडेड नो चेंज टेक्स प्लेस, ठीक है। ये क्या आपने इसमें करना है, इक्वेशन लिख देंगे CuSO4 एक्वस प्लस 2 NaOH। ये ना पूछेगा कि 2 कहाँ से आया, अब ये पढ़ा पढ़ा के याद हो जाती है चीजें। 2 सॉलिड एक्वस, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि अब आप इसकी आयनिक इक्वेशन लिखें। आपका CO2 पॉजिटिव आयन आपने रिप्लेस करना है, लेकिन आपका CO2 पॉजिटिव आयन है ही नहीं, तो आप इसकी आयनिक इक्वेशन लिखें CO2 पॉजिटिव प्लस SO4 2 नेगेटिव प्लस 2 Na पॉजिटिव प्लस 2 OH नेगेटिव प्लस 2 Na पॉजिटिव प्लस SO4 2 नेगेटिव प्लस CuOH2 सॉलिड, ठीक है। ये भी एक्वस है, ये भी एक्वस है, ये भी एक्वस है, ये भी एक्वस है, ये भी एक्वस है। आने की इक्वेशन आप सबको लिखनी आती है जी, आती है बिल्कुल आती है। अब जो है वो जो कॉमन आयन होता है उसको आप कैंसिल कर देते हो, ठीक है। ये आपने कैंसिल कर दिया, ठीक है। अब इसकी जो क्या हो गया भाई, अब Cu2 पॉजिटिव एक्वस प्लस 2 OH नेगेटिव एक्वस CuOH2 सॉलिड, ठीक है। अब इस CuOH2 को आपने जो है वो रिप्लेस कर दिया CuH2O6 2 पॉजिटिव प्लस 2 OH नेगेटिव CuOH2 प्लस 6H2O लिक्विड, रिप्लेस करके बैलेंस कर दिया, ठीक है। सो ये आपके पास जो है वो फाइनल रिएक्शन बन जाता है। और इसका जो रिएक्शन है कौन सा, ये आयनिक प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है स्लैश एसिड बेस रिएक्शन। ठीक है, इसमें कोई मसला कुछ नहीं। अच्छा अब बात यह है कि जी पेपर में तो इतनी जगह ही नहीं होती कि आप पूरी आयनिक इक्वेशन लिखें फिर उसको रिप्लेस करें और ब्ला ब्ला ब्ला। तो आपने क्या करना है, पेपर की बेटा
रिक्वायरमेंट जो है पेपर रिक्वायरमेंट, वो सिर्फ ये तो है ही नहीं पेपर की रिक्वायरमेंट। सो आपने पेपर में ये नहीं लिखना, आंसर जो है वो ये है, ठीक है? ठीक है, तो आंसर सिर्फ ये है, मार्क्स इसकी हैं। अगर आपको फील हो रहा है कि यार आप जो हो वो इसको डायरेक्ट नहीं लिख सकते, आप ब्लैंक पेजेस गिवन होते हैं, आप उसमें जो हो वो लिख लो इसको, ठीक है? सेपरेट इसको ब्लैंक पेज पर सॉल्व करके आंसर में, जहां पर आंसर की जगह है वहां पे ये इक्वेशन जो है वो फाइनल इक्वेशन जो है वो लिख दो, ठीक है? ये वाला तो आपको इंशाल्लाह, ठीक है? अब ये देखें, व्हेन फ्यू ड्रॉप्स ऑफ एक्वस अमोनिया एडेड सी यू इन सी यू एस ओ फोर ब्लू प्रेसिपिटेट्स आर फॉर्म, ठीक है? करें अब आप लोग सब जो हो वो मिलके ब्लू प्रेसिपिटेट फॉर्म, ठीक है बेटा? आप ओ लेवल्स में आपने तो देख के आ गए थे हम, आपके ओ लेवल्स के हालात भी हमें पता थे क्या है, ठीक है? NH3 प्लस H2O जो है वो NH4 पॉजिटिव प्लस OH नेगेटिव, ठीक है? अब CuSO4 एक्वस प्लस 2OH नेगेटिव एक्वस CuOH2 सॉलिड प्लस SO4 2 नेगेटिव, ठीक है? ये भी एक्वस। आयोनिक इक्वेशन लिखनी है, आई जस्ट मूव ऑन, ठीक है? आयोनिक इक्वेशन Cu2 पॉजिटिव एक्वस प्लस 2OH नेगेटिव एक्वस CuOH2 क्या हो गया बेटा? दोबारा करें जरा, NH3 प्लस H2O NH4 पॉजिटिव प्लस OH नेगेटिव CuSO4 सॉलिड प्लस 2OH नेगेटिव CuOH2 सॉलिड प्लस SO4 2 नेगेटिव एक्वस, ठीक है? आयनिक इक्वेशन लिखनी है, आई एम जस्ट गोना स्किप दैट पार्ट, ठीक है? आई एम टू ओल्ड फॉर दैट क्रड, सो मैं आगे आ जाता हूँ, CuOH2 सॉलिड, ठीक है? ये एक्वस CO2 पॉजिटिव को आपने रिप्लेस कर देना है CuH2O6 टू पॉजिटिव से प्लस 2OH नेगेटिव एक्वस CuOH2 सॉलिड प्लस 6H2O बैलेंस कर देंगे आप, ठीक है? तो ये आपके पास जो है वो इस पार्ट की भी इक्वेशन जो है वो बन जाती है, ठीक है? कोई मसला नहीं है इसमें, गुड, सिंपल चीज है, कोई इसमें मुश्किल बात नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, ठीक है? ठीक अच्छा जी, अब थोड़ी सी जरा रिवीजन देख लें। तो मोनोडेंटेट क्या होता है, जिसमें एक डेटिव बॉन्ड होता है और या एक लिगेंड होता है। बाइडेंटेट में दो डेटिव बॉन्ड्स होते हैं या दो लिगेंड्स होती है। इक्वेशन आप देख सकते हैं, CuH2O4N3 क्या, तो आपने ये आपके पास बन गया, ठीक है? CuNH3 4H2O2 टू पॉजिटिव प्लस 4H2O बन गया। दिस इज अ लिगेंड एक्सचेंज और लिगेंड सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है जी? इसको देखिए अगर आप, तो व्हेन कॉन्सेंट्रेटेड NaCl और HCl एडेड टू सोल्यूशन ऑफ CO2 पॉजिटिव येलो ग्रीन सोल्यूशन इज फॉर्म, यानी कि इक्वेशन लिखो
CuH2O6 ब्रैकेट विच टू पॉजिटिव प्लस 4 Cl नेगेटिव CuCl4 टू नेगेटिव। ठीक है, ये इक्वेशन जो है वो बन जाती है। ठीक है, ये आपने कर लिया। ठीक है, कह सकते हैं कि ये कॉपर Na3 4H2O2 पॉजिटिव और CuH2O6 2 पॉजिटिव के कुछ स्ट्रक्चर जो हैं वो दो स्ट्रक्चर हैं और वो इस तरह के हैं। ठीक है, इसके दो स्ट्रक्चर हैं, दो स्ट्रक्चर जो हैं वो कुछ इस तरह के हैं। ठीक हो गया, इसको लिख लें इसको। हाँ, ये याद करने है ना, तो इसको पीस नोट डाउन करें। उसके बाद अब इधर आ जाएंगे। इफ आयनिक प्रेसिपिटेशन रिएक्शन टेक प्लेस बाय एडिशन ऑफ NaOH देन द रिएक्शन इज एसिड बेस रिएक्शन। ओके, ये भी चीज जो है वो नोट डाउन कर लेनी चाहिए आपको। ठीक है, इस क्वेश्चन को जरा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, जून 2011 का क्वेश्चन नंबर 1। ठीक है, तो इसका आप ये देखिएगा कि इसने इसने हमें कहा है कि कंस्ट्रक्शन इक्वेशन फॉर दिस रिएक्शन। तो CuSF+2O2 गिव्स अस, नहीं, CuS+2O2+4NH3 गिव्स अस CuN+3 4SO4+। ठीक हो गया, तो ये इस तरह है। और इसमें देखें थर्ड पार्ट में, इसमें वो क्या कह रहा है कि डिस्क्राइब अ रिसीव सॉल्यूशन ऑफ दिस वाज डाइल्यूटेड विद वाटर। तो वो पेल ब्लू सॉल्यूशन होगा। ठीक है, एक्सप्लेन करने के लिए CuH2O6 2+। ठीक है, तो ये आ जाएंगे। मैं चाहता हूँ कि आप जरा इस क्वेश्चन को देखें। इस क्वेश्चन में आपने ये चार किस्म के आपको रिएक्शन जो है वो दिए हुए हैं और इसमें आपने बताना है कि कौन सा रिएक्शन कौन सा है। ठीक है, ये रिएक्शंस लिख लें कि एसिड बेस, लिगेंड एक्सचेंज, प्रेसिपिटेशन या रिडॉक्स, या आपने बताना होगा कि कौन से रिएक्शन है। ठीक है, और उसमें जो ये टेबल बना हुआ है उसमें आपने टिक करना होगा, इसमें टिक करना होगा। ठीक है, तो ये पहला वाला CuH2O6+2+4NH3CuNH3O4+6H2O बनाता है। दिस इज अ लिगेंड एक्सचेंज रिएक्शन। द सेकंड वन, ठीक है, CuH2O6 2O4HCl Cu, सेम टाइप ऑफ रिएक्शन है, लिगेंड एक्सचेंज है। तीसरा वाला जो है ये आपके पास रिडॉक्स रिएक्शन है। उससे अगला वाला आपके पास एसिड बेस रिएक्शन भी है और ये प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी है। 2FeOH2+1/2O2+H2O gives us 2FeOH3। ऑक्सीडेशन स्टेट्स जैसे आप देख रहे हैं चेंज हो रही हैं, तो ये रिडॉक्स रिएक्शन है। CrO3+2HCl CrO2Cl2+H2O जो बना रहा है, दिस इज ऑल्सो एन एसिड बेस रिएक्शन। CrH2O3OH3+OH- Cr, ये सारा कुछ बना रहा है, तो दिस इज अ लिगेंड एक्सचेंज रिएक्शन। एंड लास्टली दिस इज अ रिडॉक्स रिएक्शन। ठीक है, सो ये आपने ऐसे जो है वो बताना था। ठीक है, अब इसको देखें तो इसमें आपने मैगनीज आयन जो है दे शो सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज टू दोज ऑफ कॉपर टू आयन्स Cu2+। यूज दिस इंफॉर्मेशन इन द डेटा बुकलेट, स्टेट द टाइप ऑफ रिएक्शन। और पहला वाला देखें, द फॉर्मूला ऑफ मैंगनीज स्पीशीज फॉर्म्ड, तो ये Mn2, एक नहीं, ये
MnOH2 बनेगा, ठीक है, एंड दिस विल बी एन एसिड बेस रिएक्शन या प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, बोथ आर एक्सेप्टेबल, दोनों आप लिख सकते। दूसरा वाला देखें तो Mn2 पॉजिटिव प्लस एच कॉन्सेंट्रेटेड HCl, सो इसमें आप MnCl4 बनेगा, दिस विल बी ए लिक्विड एक्सचेंज रिएक्शन, ठीक है। इस वाले को भी छोड़ दें, ये अभी हमने पढ़ा नहीं है, ये शरई मसला है, इसका कोई और, ये पढ़ेंगे तो फिर इस पर दोबारा आ जाएंगे वापस। ये वाला देखें अगला, उसी तरह कोबाल्ट है, ठीक है। कोबाल्ट में फॉर्मूला ऑफ कोबाल्ट स्पीशीज फॉर्म, इसमें बताएं कि क्या होगा, इसमें बताएं, इसमें CONH3 6 2 पॉजिटिव बनेगा, एंड दिस विल बी लिगेंड एक्सचेंज रिएक्शन। CO2 पॉजिटिव प्लस OH नेगेटिव, इसमें COOH2 बनेगा, ठीक है, दिस विल बी एन एसिड बेस रिएक्शन या प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। और ये वाला अभी हमने पढ़ा नहीं है, तो इसको भी के लिए हम छोड़ देते हैं। अब हम आगे आते हैं और लिगेंड्स की बात करते हैं। लिगेंड्स आप लोग ओ लेवल्स में जो है वो कर ए सॉरी AS में करके आए हुए थे, तो आपने लिगेंड्स के बारे में क्या, आपको व्हाट डू यू नो अबाउट लिगेंड्स, कैन समबडी प्लीज टेल मी। बेसिकली लिगेंड जो होता है, इट इज एन आयन और अ मॉलिक्यूल व्हिच डोनेट्स अ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, टू द सेंट्रल मेटल एटम और आयन टू फॉर्म अ कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स, ठीक है। आयन या मॉलिक्यूल होता है जो इलेक्ट्रॉन्स देता है, ठीक है। अब हम बाइडेंटेट लिगेंड्स की बात करते हैं, ठीक है, तो ये प्लीज लिखना कि द लिगेंड्स व्हिच कंटेन टू ग्रुप्स दैट हैव लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये बाइडेंटेट है, ठीक है, तो टू ग्रुप्स, ठीक है। दीज लिगेंड्स कैन देयरफॉर फॉर्म टू डेटेड बॉन्ड विद द मेटल आयंस, ये दो एग्जांपल जो है ये हम बाइडेंटेट लिगेंड्स की कर रहे होंगे, एक ये वाली और एक ये वाली। सो इसको प्लीज आप देख लीजिए, लिख लें इसको। अब आपने बाइडेंटेट कर लिया, ठीक है, बाइडेंटेट, बाइडेंटेट यानी कि टू। इसी तरह एक मोनोडेंटेट भी होगा, तो मोनोडेंटेट का मतलब होगा वन, तो ये मोनोडेंटेट है। द लिगेंड्स व्हिच कैन फॉर्म ओनली डेटेड बॉन्ड विद द मेटल आयन और व्हिच कैन फॉर्म ओनली वन डेटेड बॉन्ड, ओनली कैन फॉर्म ओनली वन डेटेड बॉन्ड विद द मेटल आयन आर कॉल्ड मोनोडेटेड, वाटर एंड अमोनिया आर मोनो। और ये एग्जाम्पल दी हुई है Cl नेगेटिव, OH नेगेटिव, Cn नेगेटिव, NH3H2, ठीक है। अब आपने बाय देख लिया, मोनो देख लिया, बाय टू, अब एक और आता है हेक्सा, सिक्स है जो, ठीक है, सिक्स डेटिव बॉन्ड्स वो बना सकते हैं, उसकी एग्जाम्पल ये है, ये इसका नाम जो है वो EDTA होता है, ठीक है, ये आपके कोर्स में नहीं है EDTA, तो इसको भी छोड़ दें, लेकिन ये एग्जाम्पल है कि ये कैसे बनाता है, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, छठ सिक्स फाइव, यहाँ पे ये सिक्स, ठीक है। जी, सो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, तो ये सिक्स बॉन्ड जो है वो बड़े आराम से बना सकता है, ठीक है। अब हम आगे आते हैं और बात करते हैं, आप लोगों ने AS में जब ऑर्गेनिक पढ़ी थी तो उसमें आपने स्टीरियो आइसोमेरिज्म का कॉन्सेप्ट पढ़ा था, ठीक है, और स्टीरियो आइसोमेरिज्म में आपने क्या कॉन्सेप्ट किया था, आपने क्या, व्हाट डिड यू स्टडी इन स्टीरियो आइसोमेरिज्म, के
आइसोमर्स आपने पढ़े थे, और उसमें आपने डिफरेंट आइसोमर्स की बात की थी, ठीक है। तो स्टीरियो आइसोमरिज्म की अगर हम इस टॉपिक में बात करेंगे दोबारा, तो स्टीरियो आइसोमरिज्म के हम पहली डेफिनेशन की बात करें तो कहते हैं कि दे आर द सेम स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बट डिफरेंट स्पैटियल अरेंजमेंट, ठीक है। स्टीरियो आइसोमरिज्म में फर्दर जो है वो दो किस्म के आइसोमर्स थे, जियोमेट्रिक और ऑप्टिकल, ठीक है। जियोमेट्रिक में सिस एंड ट्रांस आ जाते थे और ऑप्टिकल में कोई भी नहीं थे, ठीक है। ऑप्टिकल बस ऑप्टिकल थे, जियोमेट्रिक में सिस एंड ट्रांस थे। ये प्लीज अब आपने लिखना है, और इस टेबल को बड़े खूबसूरती से बनाइएगा, क्योंकि हम इसके ऊपर बार बार जो है वो इसके बारे में बात कर रहे होंगे, और इसके ऊपर बार बार जो है वो उस इसका जिक्र आ रहा होगा। तो प्लीज नोट डाउन कर लें इसको। जी आपने लिख लिया, लिख लें इसको आप। जी तो आपने लिख लिया है, तो अब आगे चलते हैं, और ये भी लिख लें दो लाइनें कि टेट्राहीड्रल कॉम्प्लेक्सेस डोंट एग्जिबिट स्टीरियो आइसोमेरिज्म, और सिस एंड ट्रांस जो है दिस इज नॉट पॉसिबल इन टेट्राहीड्रल बिकॉज एंगल इज नॉट 90 डिग्रीज और 180 डिग्रीज, ठीक है। इधर आपने देख लिया कि स्टीरियो आइसोमेरिज्म हमारे पास सिस एंड ट्रांस है और ऑप्टिकल है। सिस एंड ट्रांस में ऑक्टाहीड्रल और स्क्वायर प्लेनर, ऑक्टाहीड्रल में टू बाइडेंटेड एंड टू मोनोडेंटेड होती है, स्क्वायर प्लेनर में टू प्लस टू मोनोडेंटेड, ऑप्टिकल में थ्री बाइडेंटेड और टू मोनोडेंटेट एंड टू बाइडेंटेट। दोनों में कंडीशन ये है कि एटलीस्ट टू मोनोडेंटेट होने चाहिए, सिस एंड ट्रांस में और ऑप्टिकल में एटलीस्ट टू बाइडेंटेट होने चाहिए, ठीक है। ये लेकिन ये प्लीज याद रखिएगा कि 90 डिग्रीज होगा तो सिस हो जाएगा और 180 डिग्री होगा तो ट्रांस हो जाएगा। अच्छा अब यहाँ पे हम आते हैं, और कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको कराता हूँ कि आप देखें कि जब 90 डिग्री, आपने देखा कि जब, एक मिनट, आपने देखा था कि जब 90 डिग्रीज होगा तो सिस होगा और 180 डिग्री होगा तो ट्रांस होगा। तो आपने देखा कि सी एल, सी एल यहाँ पे लगा दूं, यहाँ पे 90 डिग्रीज बनेगा तो ये ट्रांस हो जाएगा, लेकिन सी एल सी एल यहाँ पे लगाऊं तो ये 180 डिग्रीज हो जाएगा, और ये इसको हम ट्रांस कहेंगे, ठीक है। ये अंडरस्टूड, इतनी सी बात थी बस। इसी तरह आगे अगर आप इसमें एग्जांपल देखें तो यहाँ पे अगर मैं सी एल लगा दूं और यहाँ पे सी एल लगा दूं, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे H3N लगा दूं तो ये सिस हो जाएगा, क्योंकि ये जो है ये 90 डिग्रीज है, ठीक है। बेसिकली ये जो सारा डायग्राम है ये इसकी ही इस तरह की अरेंजमेंट है, तो ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90, ठीक है। और अगर मैं सी एल, एक सी एल यहाँ पे लगा दूं और एक सी एल यहाँ पे लगा दूं तो ये 180 डिग्रीज हो जाएगा, और ये जो है ये ट्रांस हो जाएगा, ठीक है।
तो इसको भी आप नोट करें कि जो रेड वाला है ये सिस है और ब्लू वाला जो है वो ट्रांस है, ठीक है। लेकिन ब्लू वाले को आप अभी ना नोट करें, आपने देखा कि H3N और H3N, ठीक है, Cl Cl, दिस इज सिस, क्योंकि ये भी 90 है और इन दोनों के दरमियान भी एंगल 90 है और इन दोनों के दरमियान भी एंगल 90 है। और अगर मैं अब कहूँ कि ये Cl, ये Cl, ये NH3 और यहाँ पे भी NH3, तब ये जो है ये ट्रांस हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों के दरमियान भी एंगल 180 है और इन दोनों के दरमियान भी एंगल 180 है, ठीक है। ओके, इसी तरह कोबाल्ट की बात करें, कोबाल्ट की जब हम बात करते हैं तो हम जो है वो ये कहते हैं कि देखो, कोबाल्ट की हम बात करते हैं तो हम कहते हैं कि यहाँ पे Cl है, यहाँ पे Cl है, तो ये सिस होगा। लेकिन अगर यहाँ पे Cl है और यहाँ पे Cl है तो ये ट्रांस हो जाएगा, क्योंकि ये एंगल 90 और ये एंगल 180। इसकी एग्जांपल मैं आपको भी देता हूँ, रुके। ये डायग्राम थी वो मैं आप कराना चाह देखना चाहता हूँ। ये आप ये देखें कि आपने कहा कि एक यहाँ पे सीएल लगा दें, ठीक है, और एक यहाँ पे वो सीएल लगा दें, तो ये एंगल 90 बन जाएगा, ठीक है। और इसी तरह अगर आप यहाँ पे एक सीएल लगा दें तो ये एंगल 180 बन जाएगा ना। सो बेसिकली ये बात मैं कर रहा था, ठीक है। इसी तरह अगर मैंने बात करूं इसी तरह, अगर मैं आपको एक और बात करता हूं, वो ये करता हूं कि आप देखें, अब बस कोबाल्ट है, इधर आपके पास यहाँ पे कोबाल्ट है, इसपे आ जाए। आप देखें कि मैं यहाँ पे, ये ऑक्टाहीड्रल शेप है इसकी, अब यहाँ पे सीएल लगाता हूँ, यहाँ पे सीएल लगाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं एक बाइडेंटेट लगाना चाहता हूँ, NH2 CH2 CH2 और NH2, और इसी तरह यहाँ पे H2 N CH2 CH2 NH2, तो ये क्या हो जाएगा, सिस, क्योंकि इन दोनों के दरमियान भी एंगल 190 और इन दोनों के दरमियान भी 90 और इन दोनों के दरमियान भी 90। और इसी तरह अगर मैं Cl यहाँ पे लगाऊं और NH2 CH2 CH2 और NH2 लगाऊं और NH2 लगाऊं CH2 लगाऊं CH2 लगाऊं और NH2 लगाऊं, तो ये जो है ये ट्रांस हो जाएगा, तो ये 180 और ये भी और इन दोनों के दरमियान भी एंगल जो है वो 180 डिग्रीज हो जाएगा, ठीक है।
उस सब ऑक्टाहीड्रल की जो शेप थी उसके मुताबिक अगर मैं आपको बताऊं तो आप ये देखो कि आपके पास पहले यहाँ पे Cl था, ये यहाँ पे Cl, ठीक है, और आपने ये 90 डिग्री है, ठीक है, ये आपने वो बाइडेंटेट इसके दरमियान लगाया और बाइडेंटेट जो है वो इन दोनों के दरमियान लगाया, तब आपने कहा कि ये सिस हो गया, ठीक है, ठीक है, तब आपने कहा कि ये दिस इज सिस, ठीक है, और इसी तरह जब आपने सीएल जो है वो इसके दरमियान लगाया, इसके दरमियान लगाया और बाइडेंटेट इन दोनों के दरमियान लगाए, ठीक है, बाइडेंटेट इन दोनों पर लगाए, एक ऐसे करके लगाया और एक ऐसे करके लगाया, तब इनके एंगल्स जो थे वो 180 हो गए, तब आपने कहा कि दिस इज ट्रांस, ठीक है, इसमें कोई मुश्किल बात नहीं होगी, आप वापस उस पर आए जहाँ भी हम ये ओरिजिनल वो था और इसको जो है वो नोट कर लें, ये जो था इसको आप नोट कर सकते हैं आप, अच्छा जी, अब आगे आते हैं और थोड़ी सी और इसको देखते हैं, क्लियर कर देते हैं सारी इसको, अब मैं कहता हूँ कि आपके पास जो है वो इसको छोड़ दें, ये निकल है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे सी, तो आपको पता है कि ये ट्रांस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे ये निकल, यहाँ पे सी एल, यहाँ पे सी एल, ये सिस हो जाएगा, ठीक है, ये आप सबको ऑलरेडी इसका अंदाजा है, और अगर यहाँ पे ये निकल है, ये सी एल, ये सी एल, ये सी एल, ये सी एल, और ये एच थ्री एन, ये एन एच थ्री, तो ये आपके पास ट्रांस है, और ये सी एल, ये सी एल, और ये एच थ्री एन, और ये एच थ्री एन, तो ये आपके पास सिस है, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है, बिल्कुल भी कोई शक नहीं है, कोबाल्ट में इसी तरह देखें तो कोबाल्ट में ऊपर दो लाइन ऐसी भी हैं, ये सी एल, ये सी एल, तो ये सिस है, और बाइडेंटेट आप इसके और इसके दरमियान लगाएं तो तब ये सिस होगा, और अगर कोबाल्ट में आप कहो कि ये सी एल और ये सी एल और बाइडेंटेट इन दोनों और इन दोनों के दरमियान, तब ये ट्रांस हो जाएगा, ठीक है, टू प्लस फोर मोनोडेंटेट करें, तो ये सी एल यहाँ पे सी, ठीक है, वाटर लगा दें, एच टू ओ, एच टू ओ, एच टू ओ, एच टू, तो ये क्या है, ये सिस है, ठीक है, एंगल 90 डिग्री बाद सी एल यहाँ पे लगाएं, सी एल यहाँ पे लगाएं, एच टू ओ, एच टू ओ, एच टू ओ, एच टू ओ, तो ये 180 डिग्री बन गए, सी एल सी एल के दरमियान एंगल 180 डिग्री हो गई, ठीक है, इसी तरह अब आप आगे देखें सी एल है यहाँ पे, यहाँ पे सी एल लगाए, अभी 3 + 3 है, ठीक है, यानी कि 3 Cl और 3 NH3, ठीक है, इसका ये मतलब है, और यहाँ भी सी है, तो और यहाँ भी एन एच थ्री, यहाँ भी एच थ्री एन, यहाँ भी एच थ्री एन, तब ये क्या होगा, सिस होगा, क्योंकि एंगल अगेन इज 90 डिग्री,
ठीक है, और यहाँ पे सी एल, यहाँ पे एक, यहाँ पे सी एल, एंगल आपने 180 बना दिया, अब तीसरे सी एल को कहीं कहीं भी लगा दें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, H3N NH3, तो ये जो है ये आपके पास ट्रांस हो जाएगा, क्योंकि एंगल जो है वो 180 डिग्री हो गया इनके दरमियान, और इनके दरमियान एंगल 90 है, ठीक है। लेकिन इसके बारे में अब आप एक बात जो है वो लाजमी ये देखिए कि इस वाले में एंगल बिटवीन 3 CL इज 90 डिग्रीज, इसके दरमियान भी 90 है, इसके दरमियान भी 90 है, लेकिन इसमें क्या हुआ है कि एंगल बिटवीन 2 CL इज 180 डिग्रीज, ठीक है। इसमें कोई शक नहीं, ये आपने हो गया। अब आगे आते हैं, और यहाँ पे ऐसे, अब आपने 3 बाइडेंटेट्स लगाने हैं, ठीक है, तो एक बाइडेंटेट आप यहाँ पे लगा दें, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, या आप एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे भी लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है। ये आपने लिख लिया तो प्लीज मैं रेस करने वाला हूँ, रेस हो गया। अब आपने 2 CL और 2 बाइडेंटेट लगाने, ये जो दो लाइनें मैं बना रहा हूँ ये छठा पांच पांचवा सिक्स बॉन्ड है, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल शेप है। Cl यहाँ पे, Cl यहाँ पे, और दो जो बाइडेंटेट हैं वो आप यहाँ पे लगा दें और यहाँ पे लगा दें, ठीक है। इस तरह Cl यहाँ पे, यहाँ पे लगा दें, और इसको यहाँ पे और इसको यहाँ पे लगा दें, ये दोनों जो हैं ये आपस में आपस में मिरर इमेजेस हैं, ठीक है। टू, ये क्या हो जाता है यार, 2 Cl 2 बाइडेंटेट और 3 बाइडेंटेट वाली दोनों जो आपने की वो आपस में मिरर इमेजेस हैं, या आप एक दूसरे की, ठीक है। अब एक आखिरी देखते हैं, 3 + 3 बाइडेंटेट, इसमें आपने क्या करना है, CO Cl 3 H2O 3, ओवरऑल चार्ज जो है वो नेगेटिव, ठीक है। ये पांच पांच छठा बॉन्ड जो है ये स्ट्रक्चर बनाने के दौरान कहीं मिथ हो गया, जिसकी वजह से बनानी, यहाँ पे Cl आ जाएगा, यहाँ पे Cl, यहाँ पे Cl, ठीक है। 3 Cl लगाने हैं और 3 H2O बनाने हैं, और ओवरऑल चार्ज भी आपने लिखना है कि नेगेटिव है, क्योंकि ये देखें ओवरऑल चार्ज इज नेगेटिव, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे Cl, यहाँ पे Cl, यहाँ पे Cl, OH2 और ओवरऑल चार्ज शेल बी नेगेटिव। अब ये वह ऐसी बात हमने क्यों की, अब इसमें आप देखें कि ये आपके पास सिस है और ये आपके पास ट्रांस है, अब आप देख सकते हैं कि इनके दरमियान एंगल क्या है, 90, इनके दरमियान एंगल 90, इसके दरमियान एंगल 180 और इसके दरमियान 90, इसका फर्क नहीं पड़ता, 180 है तो ये ट्रांस की कंडीशन को सपोर्ट कर देता है, और बाकी OH2 आप कहीं भी लगा ले। नेगेटिव चार्ज जो है वो इसलिए आया क्योंकि ये जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स आयन था इसका जो चार्ज था वो नेगेटिव था, तो हमने चार्ज जो है वो शो करना है तभी हमें मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, कोई शक नहीं इस बात में। अब मैं चाहता हूँ कि आप जो है वो छोटी
थोड़ी सी और प्रैक्टिस करते हैं निकल की। निकल में अब आपने 3 बाइडेंटेट लगाने हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि अब आपने 3 बाइडेंटेट्स लगाने हैं। अब इसमें आप 3 बाइडेंटेट्स लगाएं, जरा शाबाश में देखूँ आप क्या करते हैं। आप कहते हो NH2, यहाँ से CH, यहाँ से CH2, यहाँ से CH2, फिर यहाँ से NH2 दोबारा, तो ये ऐसे लग गया। यहाँ से H2N, यहाँ से CH2, यहाँ से CH2, यहाँ से NH2 जो कि यहाँ पे लग जाएगा, फिर यहाँ से NH2, यहाँ से CH2, यहाँ से CH2, यहाँ से NH2 जो कि यहाँ पे लग जाना है, ठीक है। और ओवरऑल चार्ज जो हो जाएगा वो भी आप डाल दोगे 2 पॉजिटिव, इसका भी चार्ज जो है वो 2 पॉजिटिव हो जाना है। इसमें आप क्या करोगे, अब ये जो है ये दोनों आपस एक दूसरे की मिरर इमेजेस बनेंगी, ठीक है जी, ये दूसरी दोनों आपस की मिरर इमेजेस। सो उल्टा हो जाएगा काम, H2N CH2 CH2 NH2 NH2 CH2 CH2 H2 N N H2 C H2 C NH2, ठीक है। ये दोनों आपस में एक दूसरे की मिरर इमेजेस हैं। इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए मैं ये जो येलो लाइन मैंने एक टेब वो शो किया है, दिस शोज कि इट इज मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, ठीक है। अब यही सेम चीज जो है वो कोबाल्ट में करें। कोबाल्ट में आपने 2 बाइडेंटेट्स लगाने, 2 बाइडेंटेट्स, और जो दोनों होंगे वो आपस में मिरर इमेजेस होने चाहिए। तो प्लीज इसको जरा आप ट्राई करें खुद अब इस वक्त। जी ट्राई करें आप, कोबाल्ट है। टू मिरर मिरर इमेजेस हैं दोनों आपस में, और 2 बाइडेंटेट्स लगाने हैं।
जी ना, आई एम श्योर आप सब ने जो है वो इसको ट्राई किया होगा। अब जो बाइडेंटेट्स जो आते हैं वो NH2, जी वो वाला ही बाइडेंटेट लगाने, CH2, CH2 और NH2। और एक बाइडेंटेट जो है वो आप ऐसे लगा दोगे, NH2 CH2 CH2 NH2, ठीक है। और इधर जो मिरर इमेज होगी उसमें उल्टा हो जाएगा, H2N CH2 CH2 NH2, ठीक है। और यहाँ पे NH2 CH2 CH2 NH2, ये बॉन्ड है, ठीक है ना। ये बॉन्ड स्टेट शो करना है, मैंने ऐसे कर दिया, पेंट कर दिया, कोई इसमें वो नहीं है, ठीक है ना। रफ काम है, स्कूल का काम है। ओके, सो दीज बोथ आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर, और ये भी सेस है और ये भी सेस है, ठीक हो गया। अब आप ये समरी लिख रहे हैं, आप प्लीज, एक समरी है ऑक्टाहीड्रल्स के बारे में, ये आप प्लीज इसको लिख लें। इसके बाद ये लिख लें सिस ट्रांस के बारे में सब। ओके, जो अगली चीज जो हम अब पढ़ने वाले हैं वो शेप ऑफ डी ऑर्बिटल्स है। अच्छा बेटा, आपने यस केमिस्ट्री में आपने जब एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा था तो आपने कहा था कि कुछ डिफरेंट शेल्स होते हैं, एस शेल होता है, पी शेल होता है, डी शेल होता है और एफ शेल होता है, ठीक है। अब एस शेल के बारे में आपने कहा था कि स्फेरिकल शेप होता है, पी कहा था कि डबल शेप होता है, डी कहा था कि वेरियस शेप्स होती है इसकी, और एफ कहा था कि इसकी भी वेरियस शेप्स होती है। अब हम डी के बारे में अगर इस अभी बात करते हैं तो हम कहते हैं कि ये जो वेरियस शेप्स होती हैं, ये कौन सी वेरियस शेप्स होती हैं, ठीक है। कोई बता सकता है? हमें नहीं पता, कोई नहीं बता सकता। अच्छा नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने पढ़ा भी नहीं है। तो हम जो अब हैं वो इसके वेरियस शेप्स के बारे में हम बात करते हैं, और मैं शेप्स बनाऊंगा। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अच्छा, ये पहली शेप बनी एक्स और वाई एक्सिस के क्रॉस, इसको डी एक्स स्क्वेयर डैश वाई स्क्वेयर कहते हैं। ये डी एक्स, सॉरी, ये वाई और एक्स एक्सिस के अक्रॉस जो बनी शेप वो कुछ ऐसी बनी, और इसको आप डी एक्स वाई कहते हो। जेड एक्सिस और वाई एक्सिस के दरमियान बनी वो एक ही शेप, सिमिलर शेप, इसको डी वाई जी कहते हैं। जेड एक्सिस और एक्स एक्सिस
के दरमियान जब बनी। ये नोट करें ना साथ साथ, ये डी एक्स जेड थी, और जेड एक्सिस पर जब बनी इस तरह, जेड एक्सिस पर ऐसे बनी और इसके दरमियान दो रिंग्स बनी, तो इसको डी जेड स्क्वायर कहा गया। ठीक है, ये आपके पास शेप्स ऑफ डी ऑर्बिटल्स हैं, फाइव शेप्स हैं। ठीक है, पहली वाली देखें, वाई एक्सिस एक्स एक्सिस पर बनी, तो वो डी एक्स स्क्वायर डैश वाई स्क्वायर है। ये जो है ये डी एक्स स्क्वायर डैश वाई स्क्वायर है, ये डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर नहीं है, और ये एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, एक्स प्लस वाई एक्स माइनस वाई कोई अलजबरा नहीं है, ये इसका नाम है डी एक्स स्क्वायर डैश वाई स्क्वायर। ठीक है, तो इसमें अलजबरा ना घुसा देना अपना। वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस पर जब बनी तो डी एक्स वाई, जेड एक्सिस वाई एक्सिस की उसमें बनी तो डी वाई जी, जेड और एक्स एक्सिस में डी एक्स जेड, और जेड एक्सिस पर बनी और उसके अराउंड दो रिंग्स बनी, तो ये डी जेड स्क्वायर बन जाता है। ठीक है, इसकी एक साफ सी डायग्राम जो है वो ये है। ये देखें आप, इसमें देखें ये दो रिंग्स हैं, ऐसी एक रिंग बनती है इसके आसपास, तो ये डी जेड स्क्वायर होती है। ये डी एक्स वाई बन गई, ये डी वाई, ये डी एक्स स्क्वायर डैश वाई स्क्वायर, ये डी वाई जी डी जेड एक्स। आप ये वाली जो है ये बना लें। ठीक है, अब कुछ लिखने वाला काम आता है, और अब इसको लिखिएगा प्लीज, ये ऊपर वाली चीज बनाएं और इसको साथ साथ जो है वो लिखना भी है। ये सिर्फ लिखने वाला काम है सिर्फ, और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं, तो बस मैं अब आगे करता जाऊंगा, आपने लिखते जाना है। ये ऊपर वाली चीज बनानी है, ये सारा बनाना है। ठीक है, उसके बाद आगे आते हैं, और ये वाला लिखना है अब। के बाद इसको लिख लें, लिखिए इसको भी।
हम इसको हाँ इसको लिखते हैं अब इसको लिखें बाद इसको और इसके बाद इसको ये आप देख सकते हैं कि हम जरा इधर क्वेश्चन की तरफ आते हैं। द फॉलोइंग टेबल जो है लिस्ट द कलर्स एंड एनर्जी ऑफ फोटॉन्स ऑफ लाइट एट सर्टेन वेवलेंथ्स। विजिबल स्पेक्ट्रा ऑफ सॉल्यूशन ऑफ टू ट्रांजिशन मेटल कंपाउंड्स कॉम्प्लेक्स सी एंड डी आर शोन इन द डायग्राम। ठीक है, अब देख सकते हैं कि सी जो है वो क्या है, उसकी वेवलेंथ आपने क्वेश्चन में बेसिकली आपने उसकी वेवलेंथ जो है वो डिटरमिन करके उसका कलर बताना होता है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखें तो वो कह रहा है कि कंप्लीट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ Ni एंड Ni2 पॉजिटिव। तो इसकी क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है, Ar के बाद जो है वो हमारे पास एक ये बना हुआ है ऐसे ऐसे। तो 4s में ऐसे Ni2 पॉजिटिव में लाइक दिस बी पार्ट देखिए, इट इज कॉल्ड डीजेनरेशन। ओके, कंप्लीट द डायग्राम, कंप्लीट द डायग्राम टू शो द स्प्लिटिंग ऑफ द डी ऑर्बिटल एनर्जी ऑफ 11 इन ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स आयंस। ठीक है, किसमें कह रहा है कि आपने ऑक्टाहीड्रल कॉम्प्लेक्स आयंस में इसको शो करना है। सो क्या होगा, ये टू अपर ऑर्बिटल्स और थ्री लोअर ऑर्बिटल्स, इसलिए आपने दो डब्बे ऊपर बना दो और तीन डब्बे नीचे बना दें। ठीक है, ऑन द एक्सिस बिलो स्केच द शेप ऑफ वन ऑफ डी ऑर्बिटल फ्रॉम द लोअर एनर्जी लेवल एंड वन डी ऑर्बिटल फ्रॉम द हायर एनर्जी लेवल। तो इसमें आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप डी एक्स वाई बना दो, डी वाई जी बना दो, डी जेड एक्स बना दो, डी जेड स्क्वायर बना दो, डी एक्स स्क्वायर डैश वाई स्क्वायर बना दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई भी दो बना दो। अच्छा जी, अब ये आपने थोड़ा सा क्वेश्चन देख लिया, आप आगे आते हैं एक नई चीज जो है वो स्टेबिलिटी कांस्टेंट्स। स्टेबिलिटी कांस्टेंट्स की डेफिनेशन देखें तो इट इज इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फॉर फॉर्मेशन ऑफ अ कॉम्प्लेक्स आयन इन अ सॉल्वेंट फ्रॉम इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट आयन्स और मॉलिक्यूल्स। ठीक है, इसकी जो सिंबल है वो है के स्टेप। ठीक है, आपने के स्टेप, आपने माशाल्लाह से के सी के पी के डब्ल्यू के ए के पी सी के एस पी और अब के स्टेप जो है वो
पढ़ लिया है, ठीक है, केस स्टडी पढ़े, ये सारे आपने पहले जो है वो पढ़ लिए हैं। सो आपको एक अच्छा आइडिया है क्या क्या पढ़ लिया है, के सी, के पी, के डब्ल्यू, के ए, के पी सी, के एस पी, और आप ये के स्टैप, ठीक है, ये क्या है, के स्टैप, ठीक है। अच्छा, इसके रूल्स क्या है, के स्टैप द रूल्स ट्रीट एज के सी, ठीक है, के स्टैप को आपने के सी की तरह ही करना है। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इज इक्वल टू द पावर इन द इक्वेशन, इग्नोर वाटर ऑन इट्स ओन, स्क्वायर ब्रैकेट्स ओवर स्क्वायर ब्रैकेट्स, रिमेंबर टू कैलकुलेट यूनिट्स। एग्जाम्पल देखते हैं इस इक्वेशन की, अब आप के स्टैप जो है वो लिखनी है, इस इक्वेशन की के स्टैप कैसे लिखेंगे, आप देखें कि आपके पास के सी की तरह ही करना है, प्रोडक्ट्स आपने ऊपर लिख देने, सी ओ सी एल फोर टू नेगेटिव अपॉन सी ओ एच टू ओ सिक्स टू पॉजिटिव प्लस फोर सी एल नेगेटिव, ठीक है। तो इसमें ये टू पॉजिटिव, ये टू माइनस कर देगा, ठीक है। ऊपर का जो है वो मोल डी एम माइनस थ्री फोर माइनस फोर आ जाएगा, ठीक है, अगर टू पॉजिटिव माइन प्लस वन टू माइनस ऊपर, तो ये क्या आ जाएगा, मोल माइनस फोर डी एम माइनस ट्वेल्व, तो ये इसके यूनिट्स आ जाएंगे। वाटर को क्यों नहीं हमने ऐड किया, वाटर को इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि उसने यहाँ पे लिखा हुआ है कि इग्नोर वाटर ऑन इट्स ओन, तो वाटर को आपने इग्नोर कर देना, वाटर को यहाँ पे नहीं लिखना, ऊपर से वाटर है भी तो लिक्विड स्टेट में ना, तो मोल पर डीएम क्यूब हमें चाहिए, मोल डीएम क्यूब कॉन्सेंट्रेशन देख रहे हैं, वाटर की तो कॉन्सेंट्रेशन नहीं होती ना, वाटर लिक्विड है। ये आप एक क्वेश्चन देखें कि ये दो इक्वेशन लिखी हुई है और दोनों की जो केस टाइप की वैल्यूज हैं वो भी दी हुई है, ठीक है, तो उसमें अब आप बताएं कि कौन सी केस टाइप जो है वो ज्यादा है। आप वन टू थ्री आप ऐसे जाएं तो स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स आयंस इज इंक्रीजिंग, ठीक है, वन से टू और फिर थ्री आगे जाएं तो स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स आयंस इज इंक्रीजिंग, और आप अगर बनाने को आए तो वन से टू, टू से थ्री बना सकते हैं, लेकिन आप वन से थ्री और उससे फिर आगे टू नहीं बना सकते, ठीक है, क्योंकि स्टेबिलिटी कॉन्स्टेंट जो है वो बहुत ज्यादा है, बहुत कम है। ये वाला क्वेश्चन एक देख लेते हैं, वो कह रहा है कि आप देखें कि बड़ा क्वेश्चन था, अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ के एस इन टू, तो बेसिकली जब ये होगा तो कलर जो है वो पहले पार्ट में फील्ड टू में डालेंगे तो वायलेट टू डीप रेड कलर चेंज हो जाएगा, और फिर फॉलोड बाय फ्यू ड्रॉप्स के एफ करेंगे तो रेड टू कलरलेस हो जाएगा, उसके बाद फ्यू ड्रॉप्स ऑफ के एफ आर एडेड टू 5 cm की एफिशिएंसी फॉलोड बाय फ्यू ड्रॉप्स ऑफ के सी एन, तो पहले पार्ट में वायलेट टू कलरलेस हो जाएगा और दूसरे पार्ट में नो चेंज, ठीक है। ये देखें इसी तरह आपने इधर केस टाइप की लिखनी है इक्विलिब्रियम वन के लिए, ठीक है, तो सी डी सी एच थ्री एन एच टू फोर स्क्वायर ब्रैकेट्स ओवर स्क्वायर ब्रैकेट डालने,
मोल डी ए माइनस थ्री और फोर हो जाएगा ऊपर, और मोल माइनस फोर डी एम 12, तो इसके यूनिट्स हैं मोल माइनस फोर डी एम 12, ठीक है। अच्छा जी, अब ये देखें कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी डी एन एच थ्री, इक्वेशन क्या है इसकी, सी डी टू पॉजिटिव प्लस फोर सी एच थ्री। स्टार्ट में कितने हैं, रिएक्शन में कितने हैं और इक्विलिब्रियम में कितने हैं। स्टार्ट में 1 × 10⁻⁴ है, इसके एक्स हैं, इसके जीरो है। रिएक्शन में 9, इक्विलिब्रियम में 1 × 10⁻⁷, 9.9, 9 × 10⁻⁵ लग गए, इसके इंटू फोर करें तो 3.996 × 10⁻⁴, इसके वाई 9.99 × 10⁻⁵, 9.99 × 10⁻⁵। ये वाई मैंने यहाँ पे क्यों लिखा है, क्योंकि आप एक्स माइनस ये करें तो एक कॉम्प्लेक्स ये चीज़ बन जाएगी जो कि बाद में आपके लिए प्रॉब्लम कर सकती है, तो यहाँ पे सिंपली हम जो है वो वाई लिख देते हैं, ठीक है। अब जो है वो इसको सॉल्व करते हैं, आपके पास के स्टैप जो है वो है 9.99 × 10⁻⁵ अपॉन वाई इंटू 1 × 10⁻⁷। के स्टैप की वैल्यू है 3.6 × 10⁻⁶ जो 9.99 × 10⁻⁵ अपॉन वाई इंटू 1 × 10⁻⁷। तो वाई की जो वैल्यू आती है वो आती है 2.775 × 10⁻⁴। अब ये तो वाई की वैल्यू है, हमें x की वैल्यू चाहिए, तो y की वैल्यू से इसको जो है वो माइनस कर दें, तो 3.996 × 10⁻⁴ माइनस 2.775 × 10⁻⁴, तो क्या आती है 6.771 आ जाता है, 71 मोल पर डीएम क्यूब जो है वो इसका आंसर आता है, ठीक है। ओके, ट्रांजिशन मेटल्स जो है वो यहाँ पे खत्म होता है, और अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी अगले लेक्चर के साथ इंशाल्लाह। तब तक अपना और अपने गिरदुनमा के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर दिस वीडियो।